हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम डॉक्टर गौतम कुमार है और मैं हेल्थ सेवा से हूँ। आज मैं डिस्कस करने जा रहा हूँ हिक्कप के बारे में, जिसको हिंदी में हम लोग हिचकी कहते हैं। हिचकी क्यों होता है और इससे रिलेटेड जो भी फैक्टर्स हैं उस चीज़ों को आज मैं डिस्कस करूँगा। तो हिकअप के लिए कॉमन टर्म यूज़ होता है जिसमें हम लोग ऐसे बोलते हैं कि इसको ऐसे डिफाइन किया जाता है, सडन स्पाज्मोडिक इनवॉलेंट्री कॉन्ट्रैक्शन ऑफ डायफ्राम। कहीं ना कहीं हिचकी डायफ्राम से रिलेटेड है मेरा। और जिस समय में हमारा एक ओसोफेगस का पार्ट है जिसको ग्लॉटिस कहते हैं, वो ग्लॉटिस उस समय क्लोज्ड होता है और इस समय हमको जब अगर सडन स्पाज्मोडिक कॉन्ट्रैक्शन ऑफ डायफ्राम होता है तो वो हिचकी के फॉर्म में हमारा दिखता है। अब हिचकी आने का क्या कारण होता है कि अगर मान के चलिए हड़बड़ में अगर हम खाना खा रहे हैं या पानी ले रहे हैं तो कहीं ना कहीं इरिटेशन होता है, उस कारण से ये हिचकी डेवलप होता है। अब अगर हम प्रॉपर कॉज पे आए, मेडिकल कॉज पे आए, तो क्या क्या कॉज हो सकता है हिचकी आने का। तो हमारे डायफ्राम को, जो कि एब्डोमेन और थॉरेक्स को, एक मस्कुलर ऑर्गन है डायफ्राम जो डिवाइड करता है एब्डोमेन और थॉरेक्स में हमारे बॉडी पार्ट को। तो अगर हम देखें कि किसी तरह से भी जो फ्रेनिक नर्व है जो कि सप्लाई करता है डायफ्राम को, उस केस में अगर फ्रेनिक नर्व का इरिटेशन हो रहा है तो हमको हिचकी आना स्टार्ट हो जाता है। फ्रेनिक नर्व का ये इरिटेशन कब कब हो सकता है, तो वो या तो किसी ट्रॉमा होने से या कोई सर्जरी हुई है मेरी थॉरेक्स या एब्डोमेन की तो उस केस में भी हो सकता है, या फिर पेरिकार्डाइटिस हो। पेरिकार्डाइटिस एक कंडीशन है जिसमें हार्ट इफेक्टेड होता है, उस केस में भी फ्रेनिक नर्व का इरिटेशन देखा गया है। दूसरा कंडीशन, डायरेक्ट डायफ्राम को ही इरिटेशन होने लग जाए। डायफ्राम का भी इरिटेशन कैसे हो सकता है, तो सर्टेन कंडीशन जैसे हमारा गैसियस डिस्टेंशन हो जाए हमारे एब्डोमेन का या फिर इंटेस्टाइन का उस केस में, या किसी तरह से सबफ्रेनिक एब्सिस बन जाए, या मायोकार्डियल इन्फार्क्शन का। सर्टेन मेडिकल कंडीशन ऐसा भी है जिसमें हम लोग देखते हैं कि हिचकियां आने लग जाती हैं। तो उस केस को हम लोग ऐसे देखें जो ब्रेन से रिलेटेड है, जैसे कार्डियोवैस्कुलर एक्सीडेंट, जब हमारा सीवीए या हैमरेज, ब्रेन हैमरेज होता है, उस कंडीशन में भी होता है। दूसरा कंडीशन आता है इनकेफेलाइटिस, जिसमें हमारे ब्रेन को इन्फेक्शन हो जाता है, उस कंडीशन में भी आता है। या तीसरा कंडीशन हम देखें तो ब्रेन ट्यूमर के केस में भी हिचकी कंटिन्यूअस आता रहता है। सर्टेन मेडिकल कंडीशन जैसे रीनल फेल्योर हो गया, हेपेटिक फेल्योर हो गया, रेस्पिरेटरी फेल्योर हो गया, या डायबिटिक कीटोएसिडोसिस है, या फिर हम देख लेते हैं कि इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस के भी केस में हमारा हिचकी कंटिन्यूअस आते रहता है। तो अब हम देखते हैं सर्टेन कंडीशन ऐसा भी है जहां साइकोजेनिक, मतलब पेशेंट को लगता है कि भाई बस हिचकी आ रहा है, उसका विदाउट एनी रीजन हम लोगों को समझ में नहीं आता है। तो उस कंडीशन में हम देखते हैं कि हिचकी को रोका कैसे जाए। तो पहला तो है कि सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट, खुद हम इस चीज को जान के कि कंटिन्यूअस मेरा रिकरेंट हिकअप आ रहा है और इसको रोका जा सकता है, जैसे आई बॉल में मसाज देके, प्रेशर ओवर आई बॉल। दूसरा कंडीशन है ब्रेथ होल्डिंग, अगर हम लोग अपनी सांस को रोक ले कुछ समय तक तब भी हम देखते हैं, या टंग को पुल करके भी अगर हम रखें तो हम देखते हैं कि हिचकी रुक जाती है। बहुत सारे ऐसे कंडीशन देखे गए हैं। चौथा कंडीशन ऐसा है कि अब अगर बहुत ज्यादा हिचकी आ रहा है तो हम चिल्ड वाटर भी लेके हिचकी को रोक सकते हैं। अब कुछ ऐसे मेडिकल कंडीशन है जहां पे इन सारे सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट से काम नहीं चलता है, तो उस केस में सर्टेन मेडिकेशन है जो कि आप डॉक्टर के एडवाइस से ही ले, और इस चीज को ठीक किया जा सकता है अगर आप सही डायरेक्शन में सही डॉक्टर से मिलके इसका ट्रीटमेंट लेते हैं। थैंक यू दोस्तों।